अब मैं आपको खांसी के इलाज के बारे में थोड़ा सा बताऊंगा। खांसी के बारे में अक्सर पेरेंट्स टेलीफोन पर हमसे फ़ोन करके पूछते हैं कि हमारे बच्चे को खांसी है, डॉक्टर साहब कोई खांसी का सिरप अच्छा सा बता दें। तो मैं उनको गाइड करता हूँ कि आप क्लिनिक पर आएँ, बच्चे को एग्जामिन करवाएं, क्योंकि एग्जामिन करके ही यानी कि बच्चे को चेक करके ही डॉक्टर बता सकता है कि बच्चे के लिए सिरप कौन सा सूटेबल है। इस तरह बताना बिल्कुल नामुमकिन होता है। और मेडिकल स्टोर से और डॉक्टर के मशवरे के बगैर कोई भी खांसी का सिरप इस्तेमाल ना करें। छोटे बच्चों में कुछ खांसी के सिरप ऐसे हैं, अगर वो दे दी जाएँ ज़्यादा मिकदार में तो उनका सांस स्लो हो सकता है और उसकी जान भी जा सकती है। इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि ओवर द काउंटर खांसी का कोई सिरप भी आप लेकर डॉक्टर के मशवरे के बगैर इस्तेमाल हरगिज़ ना करें।